अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आप सबकी। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ। और ये मेरी बर्थडे के दिन का टाइम है। हम लोग जब मतलब शाम का जब हम केक लेने गए थे तो वहाँ पर मीरब को ज़िंगर बर्गर नज़र आ गया, तो मीरब ने कहा कि मुझे ले दें। लेकिन हमने इसको नहीं बताया कि हमने इसके लिए ले लिया है। और जब मैं घर आई तो मैंने इसको सरप्राइज़ दिया और वो देखकर बहुत खुश हो गई। और आपको वैसे भी पता है कि सरप्राइजेज़ मीरब को जो है बहुत ज़्यादा पसंद हैं। और कहने लगी मम्मा थैंक यू, आपने अपनी बर्थडे पे जो है वो मुझे इतना प्यारा जो है वो गिफ्ट दिया है, थैंक यू सो मच। और यहाँ पर जी मैं इसको बर्गर खिला रही थी और मैं इससे पूछ रही थी कि बताओ कि जी तुम्हें तुम्हारा बर्गर जो है वो कैसा लगा है। कैसा लग रहा है आपको बर्गर? बहुत यम्मी। अच्छा, थैंक यू तो किसी ने बोला ही नहीं मुझे। थैंक यू मम्मा और हैप्पी बर्थडे टू यू मम्मा। थैंक यू। और मैं जी गई हुई थी हॉस्पिटल, तो मैं वापस आई हूँ तो जी ये मेरी बेटी ने और मेरे हस्बैंड ने जो है वो मेरे लिए डेकोरेशन की है मेरी बर्थडे की। माशाल्लाह से इतनी खूबसूरत डेकोरेशन की है और एक दो पिक्स भी हैं, मैं आपको आगे सेंड करूँगी। तो थैंक यू सो मच हबी एंड मीरा, थैंक यू सो मच इतनी अच्छी डेकोरेशन के लिए और इतनी अच्छी जो है वो प्लानिंग के लिए। थैंक यू सो मच। हैप्पी बर्थडे करो ना। Happy birthday to me. Happy birthday to you. मम्मा हैप्पी बर्थडे टू यू मम्मा। क्लैपिंग कर दो, क्लैपिंग। यहाँ से हाँ तो बारी बारी अब वीडियो तुमने सीधी बनाई है, मोबाइल सीधा टेढ़ा करके बनाओ। ये किसका गिफ्ट है? बाबा की तरफ से। ये है मीरब की तरफ से। थैंक यू मीरब। वेलकम। फुल दे रही हूँ। हैप्पी बर्थडे टू यू मम्मा। और जेना आई लव यू मम्मा जो मैंने दिया तो मुझे साज है। सास है? हाँ ये लो। आई लव यू टू, थैंक यू। इतनी सुशन दो। वाओ, इसकी खुशबू तो बहुत ही प्यारी है। वाओ मीरब, थैंक यू। थैंक यू मीरब। वेलकम। अब हम चले जी, ये वाला गिफ्ट है बाबा का और ये वाला गिफ्ट है मीरब का। कौन सा वाला खोले मीरब? पहले मेरा। ओके। ये वाला गिफ्ट जब मैं हॉस्पिटल गई थी तो हॉस्पिटल में गई थी अपने कज़न का पता करने के लिए, तो ये पीछे जो है वो मीरब और पापा ने कुछ गिफ्ट प्लान किए मेरे लिए। तो देखते हैं कि क्या गिफ्ट है और डेकोरेशन भी इन्होंने मेरे पीछे से पीछे में तो कर दी। वाओ, थैंक यू मीरब, थैंक यू मेरा बेबी, थैंक यू। कितना प्यारा मग, वाओ। और चलिए जब हम दूसरा गिफ्ट खोलते हैं इसमें वाओ, ये क्या है? इसको ओपन करके हम देखते हैं। वाओ, ये है जी मम्मा की शर्ट और मग और शर्ट मैच हो गई। ये देखो, इसका कलर और शर्ट का कलर सेम। वाओ,
आप लोग ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में कि मीरब का और जो है मेरे हस्बैंड का गिफ्ट आप लोगों को कैसा लगा और सबसे बेस्ट गिफ्ट कौन सा है। मेरे लिए तो सबसे बेस्ट गिफ्ट ये है मेरी बेबी का, और आप लोग बताइएगा कि सबसे अच्छा गिफ्ट कौन सा है। और ये बहुत ही मज़े की शर्ट भी है। थैंक यू मेरे हस्बैंड एंड मीरब, थैंक यू साकी। तो इंशाल्लाह जी जो है वो कल सुबह में आप लोगों को मेरी वीडियो मिल जाएगी, क्योंकि ये अभी 21 नवंबर यानी मेरी बर्थडे वाले दिन की नाइट का टाइम है। तो मॉर्निंग में इंशाल्लाह मैं अपलोड कर दूँगी। और बहुत बहुत शुक्रिया जिनने मुझे इतनी प्यारी प्यारी विशेस दी, इतनी अच्छी अच्छी मेरी मुझे कमेंट्स किए, और व्हाट्सएप पे इतने ज़्यादा लोगों ने मुझे विश किया, इंस्टा पे मुझे इतने ज़्यादा लोगों ने विश किया, और सबका बहुत बहुत शुक्रिया। और थैंक यू सो मच सबका दिल से, और मुझे तो स्पेशल फील कराने के लिए और इतनी अच्छी जो है वो मुझे विशेस दुआएं देने के लिए। अल्लाह मियाँ आप लोगों को तरक्की और कामयाबी अता फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह मियाँ आप लोगों को अपनी ज़ुबान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। मेरे लिए, मीरब के लिए और मेरी फैमिली के लिए बहुत दुआ कीजिएगा। इंशाल्लाह से नई अच्छी सी वीडियो और अच्छे से व्लॉग के साथ फिर से आती हूँ। दुआ में बहुत याद रखिएगा। तब तक अल्लाह हाफिज़। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा मेरी वीडियो आप लोगों को कैसी लगी है, और लाइक कमेंट शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, और बेल के आइकन को जो है वो ऐसे करके प्रेस कर लीजिएगा। और थैंक यू सो मच एवरीथिंग एवरी पर्सन, इतनी सारी दुआएं और इतनी सारी विशेस के लिए। फिर से मिलती हूँ नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.